दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों। क्या आप किसी भी मोबाइल से कॉल कर रहे हो दोस्तों किसी को भी, तो वहां पर कॉल नहीं लग रहा है, कॉल लगा रहे हो तो वहां आवाज़ नहीं आ रहा है दोस्तों, आवाज़ आ नहीं रहा है और जा नहीं रहा है। अगर ये इस प्रकार की प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करेंगे आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले करना क्या है, अगर आप कॉल लगा रहे हो और सामने वाले की एंड अपनी आवाज़ नहीं जा रही है तो करना क्या है, अपने जो स्पीकर है उसको साफ़ कर लेना है दोस्तों। साफ़ करने के बाद में दोस्तों फिर ट्राई अगेन करना है या फिर अपने मोबाइल के पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है कुछ इस प्रकार से, रीस्टार्ट या फिर पावर ऑफ कर कर आपको ट्राई अगेन करना है। इतना करने के बाद में दोस्तों आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पर चले जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पर सिस्टम अपडेट पे जाकर अपने मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है दोस्तों। अपडेट करने के बाद में एक यहाँ से देख पा रहे होंगे आप, रिसेट, इस पर क्लिक करना है और रिसेट फ़ोन कर लेना है। इस पर क्लिक करके रिसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करना है और रिसेट ऑल सेटिंग कर लेना है आपको दोस्तों। और यहाँ से रिसेट का ऑप्शन आएगा, रिसेट कर लेना है। इतना करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ से कॉल लगाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों और कॉल में आवाज़ आएगी और जाएगी। इस प्रकार से आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी दोस्तों। उम्मीद है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियोस।